अस्सलाम वालेकुम। सच की आवाज़ पाकिस्तान में आप सबको खुश आमदीद है। ये जिस मुकाम पर अभी मैं मौजूद हूँ ये है मंडी मोड़ फ्लाईओवर आईजीपी रोड। तो फ्लाईओवर का काम तकरीबन कंप्लीट हो चुका है 99% और बहुत ही बेहतरीन तरीके से इस काम को पाई तकमील तक पहुँचाया गया है। पीरवदाई मोड़ से लेकर मंडी मोड़ तक तकरीबन आईजीपी रोड पर काम कंप्लीट हो चुका है और इसे आगे तकरीबन 60% पर कंप्लीट हो चुका है। तो इस वीडियो में आप भी हमारे साथ रहिए और एंजॉय करें मंडी मोड़ फ्लाईओवर का सफर। Yeah.